हेलो दोस्तों, स्वागत है मेरे इस यूट्यूब चैनल में। दोस्तों देखिए, मेरे पास एक होम थिएटर जो है रिपेयरिंग होने के लिए आया है। दोस्तों इसमें जो है फॉल्ट क्या है आप लोगों को मैं जो है दिखा देता हूं। दोस्तों देखिए, इसमें जो है एसी इन करता हूं। दोस्तों उसके बाद जो है इसमें तो लाइट आ जाता है, लेकिन कुछ भी स्पीकर पे जो है सुनाई नहीं देता है। दोस्तों इसमें जो है यही फॉल्ट है। दोस्तों देखिए, आवाज़ को जो है आगे पीछे करने पे भी जो है कोई रिस्पांस नहीं दे रहा है। देखिए ये जो है हमारा ब्लूटूथ मोड जो है सेलेक्ट हो गया है। देखिए वॉल्यूम को भी जो है मैंने पूरा बढ़ा दिया है, फिर भी दोस्तों देखिए कुछ भी साउंड जो है हमारे स्पीकर पे जो है नहीं आ रहा है। तो दोस्तों इसमें जो है यही फॉल्ट है। दोस्तों वीडियो में जो है अंत तक बने रहना, आपको स्टेप बाय स्टेप जो है इसका जो है पूरा प्रोसेस मैं दिखाऊंगा। तो दोस्तों देखिए, मैं इसको जो है फाइनली ओपन कर चुका हूं। अब चलिए दोस्तों स्पीकर के जो है दोनों टर्मिनल को जो है इसके एक एक आईसी पे जो है टच करके देखते हैं। दोस्तों देखिए, हमारा बेस वाला आईसी जो है बिल्कुल शॉर्ट हो चुका है और हमारा जो है दोनों चैनल भी जो है कुछ भी रिस्पॉन्स नहीं कर रहा है। तो दोस्तों इसमें जो है यही फॉल्ट है। हमारा जो है 20-30 आईसी जो लगा है वो जो है रिस्पॉन्स कुछ भी नहीं कर रहा है। अब दोस्तों क्या करेंगे, इसमें जो है वोल्टेज देखेंगे कि हमारा जो है माइनस और पॉजिटिव वोल्टेज जो है इसमें आ रहा है कि नहीं आ रहा है। दोस्तों अगर जो है दोनों वोल्टेज जो है प्रॉपर जो है प्रेजेंट होगा तो दोस्तों देखिए ये जो है 16 और देखिए हमारा माइनस और पॉजिटिव दोनों वोल्टेज जो है बराबर आ रहा है। तो दोस्तों इसका मतलब है कि हमारा जो है इसमें 20-30 आईसी जो लगा है होम थिएटर में, 3 आईसी लगा है। दोस्तों ये जो है आईसी हमारा जो है ख़राब हो चुका है। तो क्या करेंगे दोस्तों, इसमें जो है नया आईसी लगाएंगे। तीनों आईसी को जो है बिल्कुल चेंज करेंगे, एक को जो है चेंज नहीं करेंगे। दोस्तों देखिए इस बार जो है उलटने से जो है पता चल रहा है हमारा जो है बीच वाला आईसी जो है फट चुका है। तो दोस्तों क्या करेंगे, तीनों आईसी को जो है बिल्कुल नया लगाएंगे। उसके बाद देखेंगे कि हमारा जो है 20-30 आईसी जो है रिस्पॉन्स करता है कि नहीं करता है। दोस्तों देखिए मेरे पास ये देखिए इसमें जो है 3 आईसी जो है बिल्कुल नया है। चलिए दोस्तों क्या करेंगे, इसको इसमें जो है लगाएंगे। उसके बाद दोस्तों देखेंगे कि हमारा जो है 20-30 आईसी जो है रिस्पॉन्स करता है कि नहीं करता है। तो चलिए दोस्तों मैं इसको क्या करूँगा, खोल लेता हूँ। दोस्तों देखिए मैं इसको जो है खोलने का जो है प्रयास कर रहा हूँ। दोस्तों क्या करेंगे, जब भी कुछ भी मतलब इसमें ऐसे दिक्कत आता है तो आपको जो है नया आईसी ही जो है चेंज करना है, क्योंकि दोस्तों इसका जो है आईसी से ही सीधा डायरेक्ट जो है स्पीकर का जो है आउट रहता है, तो आईसी पे जो है लोड भी रहता है। तो दोस्तों देखिए मैं इसको जो है जल्दी जल्दी जो है खोल लेता हूँ। उसके बाद जो है दोस्तों आप लोगों को दिखाता हूँ कि इसमें जो है तीनों आईसी को जो है चेंज करने के बाद जो है क्या रिस्पॉन्स बनता है। दोस्तों देखिए मैं जो है तीनों आईसी को जो है यहाँ पे देखिए खोल चुका हूँ। और देखिए ये जो है पुराना आईसी हमारा जो है मैं निकाल चुका हूँ, नया आईसी जो है लगा चुका हूँ। अब दोस्तों चलिए देखते हैं कि हमारा जो है इसमें रिस्पांस आता है कि नहीं आता है। दोस्तों इसको जो है मैं प्रॉपर जो है अभी सोल्डरिंग नहीं किया हूँ। चलिए मैं क्या करूँगी, इसको जो है जल्दी जल्दी जो है सोल्डरिंग कर देता हूँ। उसके बाद जो है आप लोग को दिखाता हूँ कि हमारा जो है होम थिएटर बन के तैयार हुआ कि नहीं हुआ है। दोस्तों इस प्रकार जो है आपको स्टेप बाय स्टेप जो है फॉलो करते जाना है। दोस्तों पहले सबसे पहले आपको जो है पूरा प्रॉपर जो है वोल्टेज, जो माइनस वोल्टेज और पॉजिटिव वोल्टेज जो है इसमें बनता है वो जो है आ रहा है कि नहीं आ रहा है, उसको जो है आपको फर्स्टली देखना है। और देखिए दोस्तों मैं इसको जो है प्रॉपर जो है सोल्डरिंग कर चुका हूँ। अब चलिए दोस्तों क्या करेंगे, अब एक एक तार को जो है इसमें जो है लगा के देखते हैं हमारा जो है इसमें जो है हमारा आईसी जो है रिस्पॉन्स करता है कि नहीं करता है, उसको देखेंगे। तो चलिए दोस्तों क्या करेंगे, एक बार जो है वोल्टेज भी जो है चेक कर लेते हैं, हमारा माइनस और पॉजिटिव वोल्टेज जो है इसमें आ रहा है कि नहीं आ रहा है। तो दोस्तों देखिए हमारा पॉजिटिव वोल्टेज जो है 11 वोल्टेज आ गया है और नेगेटिव वोल्टेज देखिए हमारा जो है 16.8 दिखा रहा है। दोस्तों इसका मतलब है कि ये हमारा जो है वोल्टेज भी थोड़ा सा डाउन हुआ है, तो हमारा जो है आईसी जो है वर्किंग कंडीशन में आ गया लग रहा है। दोस्तों देखिए हमारा जो है तीनों चैनल पे जो है वोल्टेज सेम दिखा रहा है। चलिए स्पीकर जो है लगा के जो है देखते हैं। दोस्तों देखिए मैं इसमें जो है एक ट्रेबल वाला टर्मिनल पे जो है स्पीकर को जो है कनेक्ट किया हूँ। हमारा जो है ब्लूटूथ मोड जो है शो करता है कि नहीं करता है वो देखेंगे। तो देखिए दोस्तों हमारा जो है स्पीकर जो है प्रॉपर बज रहा है। तो दोस्तों आपको जो है वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। दोस्तों वीडियो में जो है अंत तक बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।